क़यामत से पहले एक ऐसा रमजान आएगा जो इस दुनिया का आखिरी रमजान होगा। हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की एक आखिरी निशानी बताई, जिसमें उन्होंने फरमाया कि एक ऐसा रमजान आएगा जिसमें लोगों को बहुत ही डरावनी और खौफनाक आवाज सुनाई देगी, जिसे सुनकर इंसानों के साथ साथ सारी दुनिया की मखलूक डर जाएगी और इस आवाज की खोज में लग जाएगी, लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं मिलेगा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस रमजान में इतनी खौफनाक आवाज सुनाई दे और जिसकी खोज ना हो सके, तो उसके बाद अपने घर में एक साल का खाना जमा कर लेना